हैदराबाद के कुंडापुर में हाइड्रा की निदामी कार्रवाइयां अंजाम दी गई। हाइड्रा फोर्स 11 चौक इलाके GHMC पार्क में गैर कानूनी तामीरात को मुनहदिम कर दिया गया। हाइड्रा ने परजावानी में मुकामी लोगों की शिकायत का जवाब भी दिया। सरकारी अराजी पर कब्जा करके तामीरात करने वालों के खिलाफ अफसरान कार्रवाई की तैयारियां कर रहे हैं। हाँ